देखिए, ऐसा है कि सरकार की जो पॉलिसी चल रही है हायर एजुकेशन में, वो सालों से हज़ारों पद हमारे भरे नहीं गए हैं। लोग एडहॉक बेसिस पे काम कर रहे हैं, उनको कोई इंक्रीमेंट नहीं है, मैटरनिटी लीव नहीं है, महिलाओं के साथ बिल्कुल उनकी बुरी हालत है। ऐसे में हमारा एब्जॉर्प्शन का डिमांड है और सरकार पूरी तरीके से प्राइवेटाइजेशन को हमारे ऊपर थोपना चाहती है। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का अगर आप लैंग्वेज देखेंगे तो एमएचआरडी कहती है कि ईसी इसको अप्रूव करके भेज दे। तो जब हम विचार विमर्श नहीं कर सकते हैं तो हम पे चीज़ें थोपी जा रही हैं। हेफा है और 6-6 महीने पे परफॉर्मेंस अप्रेजल देना है। उसके अंदर एक यूनिवर्सिटी में एमओयू के तहत ये पूछा जा रहा है कि आप जितना क्लास आपको लेना है उससे ऊपर कितना क्लास ले रहे हैं। आप बताइए, इससे जो शिक्षकों की संख्या में कटौती करने की कोशिश हो रही है। तो इस पूरे माहौल में जहां प्राइवेटाइजेशन और कॉन्ट्रैक्चुअलाइजेशन को एमएचआरडी हम पे थोप रही है, प्रमोशंस नहीं हो रहे हैं, 13 पॉइंट रोस्टर को हम पे थोप दिया गया, चाहे वो स्टूडेंट कम्युनिटी हो या वो टीचिंग कम्युनिटी हो, सभी के साथ ऐसी पॉलिसीज़ लाई जा रही हैं जिससे कि सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के जो लोग हैं वो हायर एजुकेशन के क्षेत्र में नहीं आ पाएँ। वो हमारा विरोध उसके प्रति है। ये सरकार की नीतियों के खिलाफ हम लड़ रहे हैं और इसको हम आखिरी मुकाम तक लेकर जाएंगे। देखिए, बहुत सारे कारण हैं और हमारे सारा मुख्यतः कारण ये है कि सारे सेंट्रल यूनिवर्सिटी को एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करने के लिए बाध्य कर रहा है केंद्रीय सरकार। एक दो नंबर ये है कि 2 नंबर इशू पे यही है कि रोस्टर इशू पे बहुत दिन से, मार्च महीने से सारे भारतवर्ष के जो टीचर्स एसोसिएशन हैं सरकार को एक रोल प्ले करने के लिए कह रहे हैं, बट वो भी सरकार नहीं कह रहे हैं। आप ये सोच लीजिए, नवंबर महीने में हमारा पे कमीशन करने के बावजूद आज के दिन में भी हमारे अलावेंसेस नहीं दिए हैं। तो बहुत सारे इश्यूज लगे हुए हैं, बट रिविजन और पेंशन नहीं हो रहा है, हमारे अलावेंसेस नहीं दे रहे हैं, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन करवा रहे हैं। ये सारा इश्यूज लेके आज ये हजारों टीचर्स दिल्ली विश्वविद्यालय का आपके पीछे है, आप देख ही रहे हो। अभी क्या आगे की योजना है सरकार पे दबाव बनाने के लिए? अभी देखिए, आज तो मिलने का कोशिश करेंगे और पहले भी सरकार हमें प्रॉमिस किए थे कि ये देने वाले हैं, बट वो कोई प्रॉमिस अभी तक सरकार ने वो फुलफिल नहीं किए हैं। अच्छा, इसी मीटिंग में भी जैसे जूटा के जो सदस्य हैं उन्होंने मांग रखी थी, वहाँ क्या रहा और आगे क्या? देखिए, मैं तो यही बोलूँगा कि प्रॉमिसेस बहुत मिला है, बट जो हम लोग चाहते हैं एक भी प्रॉमिस विश्वविद्यालय के भी अधिकारी ने कुछ माना नहीं है। सब एक साथ जुड़े हुए हैं, विश्वविद्यालय के अधिकारी भी हो या हमारे केंद्रीय सरकार भी हो।